ओ ओ ओ तो आज हम खेलेंगे भाई। क्या खेलेंगे अपन आज? अच्छा, ये लॉन वुल्फ। क्या हम ट्राई करेंगे लॉन वुल्फ? तो चलो लॉन वुल्फ खेलते हैं। मैंने कभी नहीं खेला है लॉन वुल्फ, मतलब वीडियोस में कभी नहीं खेला है। तो आज ये भी खेल के देखते हैं। मैं देखता हूँ कि आपको लॉन वुल्फ पसंद आता है या नहीं मेरे वीडियोस में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना लॉन वुल्फ। सोलो खेलते हैं भाई। राइट गो। भाई ये तो चीज़ आती है ना भाई, मुझे तो बिल्कुल पसंद नहीं है यार। पता नहीं बार बार आ जाते हैं ग्लोव डालने को। भाई कोई ढंग सी गन तो ले लेता। ये क्या भाई, ये बंदा तो ऑफलाइन दिख रहा है। मुझे तो लग रहा है ये बंदा तो ऑफलाइन ही होगा। ये क्या भाई, सडन चॉइस ने ऑनलाइन आ गया, वरना मेरे को एग्जिट करना पड़ता गेम से। ये दो चीज मैं छोड़ देता हूँ। पॉलिटिकल चाहिए बेटा तुझे। रेडी मार लेता हूँ मैं। मैंने दे चुका हूँ उसे बढ़िया सा हेड। तो कैसा लगा भाई? ब्रो, तो कैसा लगा हेडशॉट?
भाई ये बंदा नूब है भाई। कुछ बंदे मतलब हेडशॉट के रहना चाहिए ब्रो। लगता है मैंने पास किया। ये तो शिट यार, सिर्फ एक गोली का था ब्रो ये। तो मैंने फेंक कहाँ गया भाई ये? यस ब्रो। तो मैं लेगा ये क्या मार रहा है? भाई ये बंदा तो हम ये फिर से खेलेंगे लॉनल्फ। ये लास्ट गेम खेलेंगे ब्रो। कैसे भाई ये मैं निकाल देता हूँ। तो ये लग चुका है बढ़िया सा। थोड़ा सा कॉल आ गया था इसलिए मैंने बिजी कर दिया। तो फिर से रिपीट करते हैं अपना।
चला गया था भाई, इम्पोर्टेंट कॉल था ना। हेड पे एम करने की वजह से बैठा था ये अब भाई। दोनों के दो दो हो चुके हैं। तू लेता अरे ये क्या कर रहा है बंदा है, मारते जा रहा है भाई ये तो। कंटिन्यू फायरिंग कर रहा है ये बंदा, कोई बात नहीं चलती। कहाँ गया भाई? ब्रो दोनों तीन यार दोनों चुका ये बंदा। ब्रो अरे यार तो मेरे हो चुके और इसके हो चुके। Yes, bro, boy. So bye guys.